नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों, एसएससी सीजीएल का टाइपिंग टेस्ट 2 मार्च 2023 से 7 मार्च 2023 के बीच में होना है। इस वीडियो में मैं बहुत ही आसान शब्दों में आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से टाइपिंग टेस्ट होगा, क्या इसकी आपकी जानकारियां आपको पता होनी चाहिए। ये आपका टाइपिंग टेस्ट स्क्रीन टू स्क्रीन होगा। आधी स्क्रीन पर आपका मैटर शो होगा और आधी स्क्रीन पर जो आप टाइप करेंगे वो शो होगा। कहने का मतलब आपने किसी पेपर से देखकर टाइप नहीं करना है, आपको मैटर स्क्रीन पर ही मिलेगा। ये आपका टाइपिंग टेस्ट स्क्रीन टू स्क्रीन होगा। आपको 2000 की डिप्रेशन टाइप करने हैं। आसान शब्दों में अगर कहूँ तो आपने 400 शब्द टाइप करने हैं 15 मिनट में। आप ये समझ लीजिए कि आपने 400 शब्द टाइप करने हैं 15 मिनट में और आपने 27 की स्पीड निकालनी होगी। 27 की टाइपिंग स्पीड मांग रखी है इनने। और अगर आप एरर की बात जानना चाहते हैं तो जो यूआर कैटेगरी के हैं उनको 20% एरर अलाउ रहेंगी और जो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं उनको 25% एरर अलाउ है और जो अदर कैटेगरी हैं उनको 30% एरर अलाउ है। ये तो बात रही एरर की कि कितने आप एरर अधिकतम कर सकते हैं। दोस्तों, जब टाइप का करने जाओगे वहाँ जो भी लोग टाइप करते हैं तो उस समय पे वे एरर का ध्यान नहीं रखते हैं। इतना टाइम दिमाग में नहीं मिलता है, इतनी चीज़ें कोई नहीं सोचता है कि मुझे इतनी एरर करनी है और इतनी एरर नहीं करनी है। हर कोई वहाँ पे अपना बेस्ट देने की कोशिश करता है। इसलिए आप बहुत सारी चीज़ों को सोचने की कोशिश ना करें। जो मेन चीज़ें हैं बस यही हैं, ये मैंने आपको बता दी हैं। आपने गलती कम से कम करने की कोशिश करनी है और उसको टाइप करने की कोशिश करनी है। 15 मिनट में जो आपने 400 शब्द टाइप करने हैं उसको किसी भी तरीके से 400 शब्द आपने 15 मिनट में टाइप करने की कोशिश करनी है। आपका बैक स्पेस काम करेगा। कहीं पे गलत हो जाता है तो बैक स्पेस दबा कर उसको सही आप कर सकते हैं। ये इसमें एक अच्छी चीज़ है। दूसरी अच्छी चीज़ ये है कि एरर इसमें काफ़ी अलाउ है। फिर भी अगर आपको टाइम मिलता है तो आप एरर को सुधार सकते हैं। अब आगे की वीडियो में यही सब चीज़ें मैंने विस्तार से बता रखी हैं आपको नोटिफिकेशन दिखाकर कंप्यूटर पे। अब आगे आप चाहें तो वीडियो ना भी देखें तब भी कोई दिक्कत नहीं है। मेन चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, बस यही चीज़ें हैं। बहुत ज़्यादा चीज़ें आपने दिमाग पे लेके नहीं चलनी है क्योंकि वहाँ पर इतना सोचने का टाइम नहीं मिलता है। वहाँ पर हर कोई अपना बेस्ट देने की कोशिश करता है और जिसकी अच्छी स्पीड निकलेगी टाइपिंग में, जिसका अच्छा स्कोर रहेगा और जो कंप्यूटर वाला जो 15 मिनट का, इसके अलावा जो कंप्यूटर नॉलेज का जो 15 मिनट का टेस्ट रहेगा उसमें जिसका अच्छा स्कोर रहेगा, ये दोनों चीज़ें जिसकी अच्छी रहेंगी, जाहिर सी बात है कि जिसमें कंप्यूटर प्रवीणता वाली जो पोस्ट हैं, जिसमें कंप्यूटर प्रवीणता मांग रखी है उनने, तो उन लोगों को ये पोस्ट मिलने के चांस ज़्यादा रहेंगे, उनको वरीयता मिलेगी। जिनकी कंप्यूटर में अच्छी नॉलेज होगी, टाइपिंग में अच्छी नॉलेज होगी, तो जाहिर सी बात है कि उनको कंप्यूटर वाली पोस्ट पहले प्रेफर की जाएंगी। बाकी नोटिफिकेशन में मुझे कहीं पे ये चीज़ें दिखी नहीं कि जो 5% या 7% इस टाइप की चीज़ें मुझे कहीं पे नहीं दिखेगी। जो इतनी परसेंट निकालेगा तो उसको वो पोस्ट मिलेंगी। कौन सी वो पोस्ट हैं, इन सब चीज़ के बारे में आगे विस्तार से मैंने बता रखा है, वीडियो में दिखा रखी हैं चीज़ें। आप अगर आसान तरीके से समझना चाहते हैं तो ये समझ लीजिए कि जिसकी अच्छी टाइपिंग स्पीड होगी, गलतियाँ कम से कम होंगी और जो कंप्यूटर का जो 15 मिनट का जो टेस्ट होगा उसमें जिनकी प्रवीणता रहेगी तो उनको कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी के आधार पे उनको वो कंप्यूटर वाली पोस्टें उनको मिल जाएंगी। जैसे उदाहरण के लिए जैसे यूडीसी एक पोस्ट होती है अपर डिवीज़न क्लर्क की, तो जाहिर सी बात है कि कंप्यूटर वाले लोगों को वहाँ सिलेक्शन मिल जाएगा आसानी से, जिनका कंप्यूटर में अच्छी पकड़ होगी, अच्छा स्कोर होगा। ठीक है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि उनको सबसे उच्च पोस्टें मिलेगी। ठीक है, सबसे उच्च पोस्ट के लिए तो वो सारी चीज़ें देखेंगे, कट ऑफ बनेगी तो सारी चीज़ों को देखा जाएगा। ठीक है, ये बस उनके लिए है जिन पोस्टों में कंप्यूटर की उनको ज़रूरत रहती है। ये मेन चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। इस चैनल का मेन काम आपकी टाइपिंग की स्पीड को बढ़ाना है, आपकी एक्यूरेसी को बढ़ाना है। अगर आपकी टाइपिंग स्पीड नहीं बढ़ रही है, अभी भी आपकी 30 की टाइपिंग स्पीड नहीं आ रही है या फिर वजह चाहे कुछ भी हो, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं आपको गाइड कर दूंगा कि क्या तरीका आपने अपनाना है। आपने बस कमेंट में अपनी टाइपिंग की स्पीड बता देना, कितनी आपकी टाइपिंग की स्पीड आ रही है और एक्यूरेसी बता देना और कितने घंटा आप टाइपिंग कर रहे हो ये बता देना। अगर अभी भी आपकी 30 की स्पीड नहीं आई है तो मैं आपको गाइड कर दूंगा कि किस प्रकार से आपने घर पे अभ्यास करना चाहिए और किस प्रकार से आपकी टाइपिंग स्पीड आएगी। अगर आप कहीं टाइपिंग सेंटर में टाइपिंग सीखने जाते हो तो उस कंडीशन में भी आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हो।
अब आगे आप चाहें तो वीडियो ना भी देखें तो कोई दिक्कत नहीं है, और अगर आपके पास वक्त है तो आप चाहें तो इस वीडियो को पूरा देख सकते हैं। तो अब मैं आगे आपको कंप्यूटर के स्क्रीन पर दिखा देता हूँ यही सब चीज़ें। दोस्तों, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, मैंने पीले कलर से हाईलाइट कर रखा है। इसमें लिखा हुआ है डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट विल बी कंडक्ट फॉर ए पैसेज ऑफ अबाउट 2000 की डिफरेंसेस फॉर ए ड्यूरेशन ऑफ 15 मिनट। 15 मिनट का ये टाइपिंग टेस्ट होगा, और ये टेस्ट आपका स्क्रीन टू स्क्रीन होगा। आधी स्क्रीन पर आपका मैटर शो होगा और आधी स्क्रीन पर आपने टाइप करना होगा कंप्यूटर पर ही। ये सब चीज़ें आप पैरा 13.8.11.2 ये पैरा नंबर है, आप देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर। रेड कलर से मैंने बॉक्स बना रखा है इसमें, आप इसको देख रहे होंगे। आप ये नोटिफिकेशन में चेक भी कर सकते हैं। अब सबसे पहले जो 2000 की डिफरेंस से ये लिखी हुई हैं, इसको समझने के लिए हम देख लेते हैं। जैसे आपकी स्क्रीन पर शो रहा होगा स्पीड लिखा हुआ है SPEED, तो यहाँ पे 5 डिप्रेशन का एक जो 5 की हो गई है, 5 की को मिलाकर एक वर्ड मान लेते हैं। और आगे जैसे इसमें स्पेस भी जुड़ता है, और क्वेश्चन मार्क डॉट कुछ भी चीज़ें जो भी होंगे वो इसमें जुड़ जाती हैं। जितने भी कीबोर्ड से दबाई हुई चीज़ें होती हैं वो सारी जुड़ती हैं, ये समझ लीजिए आप। तो इस प्रकार से 2000 की डिप्रेशन का ये पैराग्राफ रहेगा। अगर आप इसको शब्दों में समझना चाहोगे तो 2000 को जैसे आप 5 से डिवाइड करोगे, 5 की का ये एक वर्ड मानते हैं, तो 2000 को 5 से अगर आप डिवाइड करोगे तो ये 400 शब्द आपके बनेंगे। आप आसान तरीके से ये समझ लीजिए कि 400 शब्दों का एक पैराग्राफ आपने टाइप करना है 15 मिनट में। ये चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। ये नोटिफिकेशन में ये वो चीज़ें मैं बता रहा हूँ जो साफ साफ नोटिफिकेशन में दी हुई है। अब इसमें देखिए यहाँ पे दिया हुआ है डाटा एंट्री का जो स्पीड टेस्ट है, उससे अगर अधिक जानकारी अगर आप चाहते हैं तो इनने वेबसाइट दिख रही होगी आपकी स्क्रीन पर ssc.nic.in। इस वेबसाइट पर जाके आप अधिक जानकारी देख सकते हैं। अभी इस वेबसाइट पे मैं आपको वो चीज़ें दिखाऊंगा जो फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक की। तो दोस्तों, आप ये चीज़ें आप समझ गए हैं। नंबर 1 टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर होगा। नंबर 2 टाइपिंग मोड आपका स्क्रीन टू स्क्रीन होगा। नंबर 3 में है टाइपिंग पैराग्राफ। टाइपिंग पैराग्राफ आपका 400 वर्ड का रहेगा। 400 वर्ड का हो या 2000 की डिप्रेशन, एक ही चीज़ है ये। टाइपिंग टेस्ट टाइमिंग आपकी 15 मिनट की रहेगी, और टाइपिंग स्पीड 27 वर्ड पर मिनट की। थोड़ा सा स्पीड को अगर समझना चाहें तो देखिए, इनने कहा है 2000 की डिप्रेशन बोल रखा है, इनने 2000 की डिप्रेशन बोल रखा है। इनने टाइमिंग दे रखी है 15 मिनट की, तो 2000 की डिप्रेशन को हम 15 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि एक मिनट में 133.3333 ये आपकी एक मिनट की डिप्रेशन हो गई। अब इसको हम डिवाइड कर देंगे 5 से, क्योंकि 5 की का ये एक वर्ड मानते हैं, तो इसको हम 5 से डिवाइड कर देंगे। तो ये हमारी देखिए 26.6666 ये निकल कर आ रही है स्पीड। एक मिनट में आपने इतने शब्द टाइप करने हैं। इसको आसान तरीके से समझने के लिए हमने 27 वर्ड पर मिनट यहाँ पे लिख दिया है। देखिए, ये जो कैलकुलेशन होती है ये कंप्यूटर द्वारा होती है, ठीक है। मैनुअल कोई कैलकुलेशन नहीं है, ये कंप्यूटर द्वारा कैलकुलेशन की जाती है। जो भी चेकिंग होती है, ये टाइपिंग जो आप दोगे टाइपिंग का टेस्ट, इसमें ऐसा नहीं है कि जो भी उस दायरे में आएगा, जो इस स्पीड के दायरे में आएगा वो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बस हम समझने के लिए इसको 27 वर्ड पर मिनट मानकर चल रहे हैं आसान तरीके से। ये चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। 15 मिनट की टाइमिंग आपकी क्लियर हो गई, और पैराग्राफ आपका क्लियर हो गया, और स्पीड आपकी क्लियर हो गई होगी। इसमें आप कोई डाउट नहीं होगा। अब एरर को समझ लेते हैं। दोस्तों, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे पैरा नंबर 16.2, ये रेड बॉक्स भी बना रखा है मैंने। इसमें यहाँ पर दे रखा है हमने अधिकतम आप मतलब कितनी गलतियाँ कर सकते हैं, कितने परसेंट आप गलतियाँ एरर कर सकते हैं, कितने परसेंट है अधिकतम, ये इन्हें दे रखी है। देखिए, और पीले कलर में मैंने हाईलाइट कर रखा है। आप इसकी स्क्रीन पर देख रहे होंगे मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स। ये मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स है। अब ये हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड क्या है उसके बारे में वीडियो के लास्ट में बात करेंगे। फिलहाल जो इनने कह रखा है कि सेलेक्ट होने के लिए इतने परसेंट आपकी एरर मान्य होंगी। मतलब जो UR वाले हैं, अनरिजर्व वाले, वो 20% एरर उनको अलाउ है, और OBC EWS वालों को 25% एरर अलाउ है, और
ऑल अदर कैटेगरी जो दूसरी कैटेगरी हैं उनके लिए 30% एरर अलाउ है। देखिए जो छूट वाली बात है ना, जो मेन इसमें टाइपिंग के लिए जो मेन फ़ायदा है तो यही है, एरर इसमें इतनी ज़्यादा अलाउ है तो यही इसमें फ़ायदा है। बाकी स्पीड का तो और जगह भी जैसे 35 मांगते हैं तो 10 मिनट की टाइमिंग देते हैं, यहाँ पे भले 27 की स्पीड इनने मांगी है लेकिन 15 मिनट की टाइमिंग इनने दे रखी है। तो स्पीड में अंतर तो है लेकिन बहुत इतना ज़्यादा वो भी नहीं पड़ता है। इसके लिए भी सीखना ही पड़ता है, इस टाइमिंग को प्राप्त करने के लिए भी आपने एक टाइपिंग तरीके से सीखनी पड़ती है। बस ये है कि एरर में इनने छूट ज़्यादा दे रखी है। तो यूआर को 20% ये छूट है। अब ये 20% को एक बार समझ लेते हैं, फिर उसके बाद फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक को समझेंगे। अब जैसे इनने यूआर वालों को 20% अलाउ कर रखा है एरर, तो हम ये 2000 की डिप्रेशन का तो आपका पैराग्राफ रहेगा, 2000 की डिप्रेशन का आपका पूरा पैराग्राफ है। अब इसका हम 20% अगर निकाल देते हैं, इसका हम 20% निकाल देते हैं तो ये हो गया 400 की, मतलब 400 एरर आप कर सकते हैं। अब ये 400 एरर क्या है, जैसे आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ये SPEED लिखा हुआ है। इसमें कितने कितने लेटर हो रहे हैं, इसमें 5 लेटर हो रहे हैं, SPEED। अगर आपने 5 के 5 गलत कर दी तो ये आपके 5 एरर हो जाएंगे। तो इस हिसाब से अपने एरर आप जोड़ लेना। 400 एरर तक की तो छूट है, ये समझ लीजिए आप, ठीक है। लेकिन आपके एरर ये इस प्रकार से काउंट होते जाएंगे। जैसे एक लाइन में कुछ एरर कर दी, दूसरी लाइन में कुछ एरर कर दी, तीसरी लाइन में कुछ एरर कर दी, तो ये सारी एरर जुड़कर ये दिखने में तो ज़्यादा लगता है लेकिन ये एरर हो भी जाती हैं ज़्यादा, ठीक है। जैसे एक वर्ड पूरा खा गए आप, ठीक है। एक वर्ड अगर 8 कैरेक्टर का अगर एक वर्ड हुआ, 8 लेटर का एक वर्ड हुआ, तो समझ लीजिए कि आपकी 8 एरर हो गई उसमें। अब थोड़ा सा और एरर को हम विस्तार से समझ लेते हैं स्क्रीन पे। अब फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक को देख लेते हैं। अगर आपने कोई वर्ड हटा दिया तो ये आपकी फुल मिस्टेक हो जाएगी। अगर कोई लेटर टाइप नहीं किया तो वो भी आपकी फुल मिस्टेक हो जाएगी। और कोई वर्ड चेंज कर दिया आपने, जैसे फुल की जगह हाफ लिख दिया, ठीक है, टाइम की जगह कुछ और लिख दिया, मतलब कोई भी वर्ड है उसकी जगह कोई दूसरा वर्ड आपने लिख दिया तो वो भी आपकी फुल मिस्टेक मानी जाएगी। अपने ओर से कोई वर्ड जोड़ दिया, वो वर्ड वहाँ पर है ही नहीं लेकिन आपने अपने ओर से जोड़ दिया तो वो भी आपकी फुल मिस्टेक मानी जाएगी। और स्पेलिंग मिस्टेक कर दी, जैसे आपने ए की जगह बी लिख दिया, सी की जगह डी लिख दिया, इस प्रकार की जो स्पेलिंग मिस्टेक होती है वो भी आपकी फुल मिस्टेक मानी जाएगी। कोई वर्ड रिपीट कर दिया, ठीक है, जैसे यहाँ पे दे रखा है हमने आई शैल बी ग्रेटफुल, तो शैल 2 बार हो गया यहाँ पे। तो इस प्रकार से एक वर्ड 2 बार आपने टाइप कर दिया तो वो भी आपकी फुल मिस्टेक मानी जाएगी, ठीक है। कोई वर्ड इनकम्प्लीट लिखा, जैसे एक वर्ड है यहाँ पे, जैसे ये वर्ड्स है WORDS वर्ड्स, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। WOR टाइप किया आपने, DS छोड़ दिया, ठीक है, आधा ही टाइप किया आपने, आधा छोड़ दिया। तो इस प्रकार की जो मिस्टेक होती है वो भी आपकी फुल मिस्टेक में मानी जाएंगी। आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और विस्तार से चीज़ों को पढ़ सकते हैं। बाकी मैं लास्ट में बताऊंगा आपको, और क्लियर करके चीज़ें आपको बताऊंगा कि कैसे किस प्रकार से आपने टाइप करना चाहिए। अब हाफ मिस्टेक देख लेते हैं एक बार। हाफ मिस्टेक में जैसे कोई स्पेस छोड़ दिया आपने, ठीक है, जैसे कोई आपने स्पेस छोड़ दिया तो आपकी हाफ मिस्टेक हो जाएगी। और जैसे छोटा ए है उसको आपने बड़ा ए कर दिया, ठीक है, छोटा बी है उसको बड़ा बी कर दिया, ठीक है, स्मॉल लेटर को कैपिटल लेटर कर दिया, कैपिटल लेटर को स्मॉल लेटर कर दिया, तो उस प्रकार की मिस्टेक भी आपकी हाफ मिस्टेक हो जाएगी, ठीक है। जैसे कहीं पे कॉमा लगा दिया, ठीक है, डॉट लगा दिया, इस टाइप की चीज़ें ये भी आपकी हाफ मिस्टेक हो जाएंगी। और यहाँ पर देख लेते हैं, अब ये क्या कह रहे हैं। अब जैसे इन्हें ये दे रखा है आई होप, एक एग्जांपल दे रखा है, आई होप टाइप करना था लेकिन होप आई टाइप कर दिया, ठीक है, उल्टा टाइप कर दिया। यहाँ पे उदाहरण दे रखा है समझाने के लिए, आई होप आ गया, जैसे आपने टाइप कर दिया होप आई, ठीक है, ये उल्टा टाइप कर दिया, तो फिर इस प्रकार की चीज़ें भी आपके हाफ मिस्टेक में मानी जाएंगी, ठीक है। और जैसे पैराग्राफ जो स्टार्ट पैराग्राफ होता है, तो थोड़ी सी जो जगह बची होती है तो वहाँ पे स्पेस बार का जो शुरुआत के पैराग्राफ के जो शुरुआत में आगे से स्टार्ट होता है नया पैराग्राफ, वहाँ पे जब टैप की देना होता है तो वहाँ पे आपने टैप की देनी होगी। अगर आपने स्पेस दबाकर अगर स्टार्ट करोगे तो उस कंडीशन में भी वे हाफ मिस्टेक मानी जाएगी। बाकी ये चीज़ मैं अभी आपको दिखा भी दूंगा स्क्रीन में, ठीक है, ये टैप की वाला मैं अभी आपको स्क्रीन पर
दिखा देता हूँ। देखिए, एक तो इस तरीके के पैराग्राफ हो गया, ठीक है। एक तो इस तरह का पैराग्राफ हो गया, जैसे कैंडिडेट्स लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पर टैब दबाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर से आदमी क्या है, डायरेक्ट यहाँ पे स्टार्ट करोगे आप। यहाँ पे कहीं पे आपको टैब दबाने की ज़रूरत नहीं है, ये एक सीधा डायरेक्ट पैराग्राफ हो गया आपका, ठीक है। अब मैं दूसरी कंडीशन दिखाता हूँ आपको। जैसे इस तरह का पैराग्राफ आ गया, ये देखिए, ये खाली उदाहरण के लिए दिखा रहा हूँ आपको मैं। ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर आपने टैब देना होगा। ये जो रीड है ये आगे से स्टार्ट है ना, ये सीक्वेंस बन के चल रही है, ये सीक्वेंस बन के चल रही है, लेकिन पैराग्राफ यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है तो ये टैब की दबाएंगे यहाँ पे। इनके कहने का मतलब है कि यहाँ पर अगर आप स्पेस दबा कर अगर स्टार्ट करोगे तो इस कंडीशन में, तो आपको जो है इस कंडीशन में ये हाफ मिस्टेक मानी जाएगी। तो इस टाइप का अगर आप पैराग्राफ देखोगे तो उस कंडीशन में आपने टाइप की दबानी है, उसके बाद पैराग्राफ को स्टार्ट करना है, ठीक है। वैसे अगर एसएससी के पैराग्राफ की बात करें, एसएससी सीजीएल के पैराग्राफ की बात करें, तो आपको हो सकता है कि टाइप की दबाने की ज़रूरत ही ना पड़े। वो एक सिंपल सा पैराग्राफ आएगा, ठीक है। जो 400 शब्दों का जो पैराग्राफ होगा वो एक शुरुआत से लास्ट तक का हो सकता है कि आपने टाइप की दबाना ना पड़े। शुरुआत से आप डायरेक्ट आप टाइप करते जाओगे, स्पेस के साथ आप टाइप करते जाओगे हर वर्ड को। इस प्रकार से पैराग्राफ आते हैं। जो पुराने लोगों ने जो टाइपिंग टेस्ट दिए हैं उनके हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो डायरेक्ट वो पूरा फुल पैराग्राफ आता है। इस टाइप की दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, टुकड़ों में पैराग्राफ नहीं होगा आपका, हो सकता है पूरा कंप्लीट वो पैराग्राफ होगा, ठीक है। ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। अब आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, एक जगह पे लिखा हुआ है हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स। अब इसके बारे में मैंने कहा था लास्ट में बात करेंगे। देखिए, जो मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स है वो तो जो उनने एरर अलाउ कर रखे हैं वो उसके बारे में हम सब चीज़ें बात हो गई। अब ये हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स ये क्या चीज़ है, आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इसको समझ लेते हैं। ये पीले कलर से मैंने हाईलाइट कर रखा है, आप देख पा रहे होंगे। ये पैरा नंबर है 13.8.11.4। ये रेड बॉक्स बना रखा है, आप इस पैरा को चाहें तो पढ़ सकते हैं। अब ये कह रहे हैं कि शॉर्ट लिस्टिंग द कैंडिडेट फॉर द पोस्ट वेयर अदर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी। देखिए, ये प्रोफिशिएंसी मतलब कंप्यूटर में प्रवीणता, जिन आसान तरीके से अगर इसको समझे तो वो पोस्ट जिनमें कंप्यूटर प्रवीणता मांग रखी है उनके लिए जो लोग कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट और डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट में जो अच्छा स्कोर करेंगे तो उनको वरीयता दी जाएगी। इनके ये कहने का मतलब है कि ना सिर्फ डाटा, ऐसा नहीं है कि डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट में जिसने एरर बहुत कम करी सिर्फ उसको रख लेंगे, ये कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट को भी देखेंगे और डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट को भी देखेंगे। जिस हिसाब से ये मुझे चीज़ें दिख रही हैं, आप अपनी ओर से भी देख सकते हैं, जिस हिसाब से इन्हें लिखा हुआ है इस हिसाब से मैं ये कहना चाहूँगा कि जो 15 मिनट का आपका कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट होगा और जो 15 मिनट का डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट होगा, ये दोनों का रेशियो निकालेंगे, ठीक है। दोनों में जिसकी अच्छी परफॉर्मेंस रहेगी, जिन्होंने जो अच्छा स्कोर करेंगे दोनों में, तो जो कम से कम गलती करेंगे टाइपिंग टेस्ट में और कहते हैं कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट जो 15 मिनट का होगा उसमें भी अच्छा स्कोर जो करेंगे, तो उन लोगों को प्राथमिकता दी जाएगी। आसान तरीके से हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। और टाइपिंग टेस्ट में फ़िलहाल इन्होंने ऐसा कहीं पर भी नहीं दे रखा है कि 5% जो एरर करेगा तो उसको वो पोस्ट मिल जाएगी जो इनने पोस्ट मेंशन करी हुई है, ठीक है। ये मैंने, अगर आपको दिख जाती हैं तो ये चीज़ें आप कमेंट कर सकते हैं। फ़िलहाल में नोटिफिकेशन में इस टाइप की चीज़ें कुछ नहीं दी हुई हैं। 5% 7% वाली मैंने अभी चेक करी थी, ये तो ये कहीं पे मुझे नहीं दिखा। लेकिन इनके कहने का यही मतलब है कि जो अच्छा करेगा, ठीक है, इनने अधिकतम तो दे दिया है स्कोर कि भाई इतनी इनने 20% तक का ये गलतियाँ कर सकते हैं, एरर कर सकते हैं, वो तो दे रखा है इनने एरर का। लेकिन जो कम से कम गलतियाँ करेगा तो उसको प्राथमिकता मिलेगी इन जो पोस्ट इनने दे रखी हैं कंप्यूटर प्रवीणता के लिए, ठीक है। अब ये पोस्ट कौन सी है ये देख लेते हैं। अब ये कह रहे हैं कि ये देखिए, मेंटेन्ड एट पैरा 13.8.10। ये देखिए हाईलाइट है ये चीज़, आप देख रहे होंगे। ये कह रहे हैं कि ये इस पैरा में आप विस्तार से देख सकते हैं, ठीक है। टैक्स असिस्टेंट इन CBIC, टैक्स असिस्टेंट इन CBDT एंड UDC ऑब्लिक दे रखा है SSA इन सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स, ठीक है। ये इन जगहों पर ये कंप्यूटर प्रवीणता के लिए ये चीज़ें रखी जाएंगी, ठीक है। अब ये पैरा ये देख लेते हैं 13.8.10। ये इस पैरा को देख लेते हैं एक बार। अभी अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे,
कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट इज़ मैंडेटरी बट क्वालिफाइंग इन नेचर। ये क्वालिफाइंग नेचर तो है, हाउएवर वाइल शॉर्ट लिस्टिंग द कैंडिडेट्स फॉर द पोस्ट वेयर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी। देखिए, एक जहाँ कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी की ज़रूरत होगी, ठीक है, ऐसी पोस्ट जहाँ कंप्यूटर प्रवीणता उनको चाहिए तो वहाँ इनको रखा जाएगा। ठीक है, पोस्ट इनने दे रखी है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर और असिस्टेंट इन सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर। जो अलग अलग जो पोस्ट हैं, आप अपनी स्क्रीन पर ये चीज़ें देख रहे होंगे, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और जूम करके पढ़ सकते हैं। ये उन्हें पोस्ट दे रखी है जहाँ कंप्यूटर प्रवीणता रखने वालों को, जिनको कंप्यूटर की अच्छा स्कोर करेंगे जो कंप्यूटर वाले टेस्ट में और टाइपिंग में जो अच्छा स्कोर करेंगे, वहाँ इनको रखने के चांस ज़्यादा हैं, ये इनके कहने का मतलब है। और हायर पोस्ट से मतलब, इनका हायर पोस्ट से ये मतलब नहीं है कि सबसे ऊंची पोस्ट उनको मिलेगी जो कंप्यूटर में टेस्ट में निकालेंगे। इसका ये मतलब नहीं है कि जो सबसे ऊंची पोस्ट है उनको मिलेगी। इनके कहने का ये मतलब है कि जो वो पोस्ट जिनमें कंप्यूटर की डिमांड होगी तो उनमें उनको रखा जाएगा, ये इनके कहने का मतलब है। ये मैंने आपको विस्तार से ये चीज़ें बता दी हैं। फिर भी आप ये सब चीज़ें आप चाहें तो अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये चीज़ें पढ़ सकती हैं। हो सकता है कि मुझसे कोई गलती भी हो गई हो, तो आप अपने आप ये चीज़ें इंटरनेट से नोटिफिकेशन में चीज़ों को पढ़ सकते हैं गहराई से। ठीक है दोस्तों, आप किसी भी ऐसी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं जिसमें टाइपिंग मांग रखी है, तो आप टाइपिंग के लिए, टाइपिंग सीखने के लिए, टाइपिंग टिप्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को लाइक कर सकते हो। इस वीडियो में फ़िलहाल दोस्तों इतना ही। मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।